प्राइवेट कपड़ा चाहे चोरी छोड़ दो तो हर रोज टोपी वाला तो अंदर आंदा जाता रहता मुझे छुड़े तो काम में जो रियाला दे दिया ये छुड़े अंदर रात ही मैं छापा मारा तो वाले घर मुश्ता कसा सुत्ता पिया वो ऐसा चोर एक बार दे घर सामने अच्छा ही अगली रात मुश्ताके दे घर आ गया भाई साक दामन गया बंदा थानेदार है गल कढ़े चक चोरी तेरी भैन सानू पता लगे भाई ये मियां वाली तो नहीं आदी है ये कहले गन फदे सी करेंदे फदे देखना दुआ घरां दी खट्टी इको जाइए ना अस अपनी खट्टी च कुर्बानी कर सकते ना तुस अपनी खट्टी पर ना सकते तू सही है तकड़े कायरी तुहानू पता लग वंजे ते पुलिस मुकाबला महीने दी छुट्टी लाए वने साडी बहन बच्चा होना हां ये जेड़ा बड़ा खड़े तो हाथ दिरू नहीं लेंदा चौथा कर पानी कोई हलाल दी कमाई होंदी है कोई हलाल दी कमाई होंदी तो तो पियो डांडे पाला ही हराम दे तू करो लानत भेजे ये चोरी दी मुझे ये तेरी मां मुदैया दे को हाथ वदी जणी मेरे नाल नफा घाटा कर लो मेरे बात को छोड़ ओ मामा दी आंध्र कुती होंदी मेरी पार तुम्हारे घर आई कहे आई ए भला पिटवाया ए भला ऐसा चोए जही तेरी मां दे घर आई वाली इधर नाल गयो छोड़ दे वेला दी आगे खने दी गई जने को तो हराम दा ना होवे तो मैं ये बता ताली मार के आदमी कुछ फंस गई है ओए अच्छा पढ़े लिखे हो पढ़े लिखे हो जेड़ा पीऊ नु पिया दे गुडमैन मैं आपको मैं बना के यूज करता ए चोरां दे कुत्ता बकवास आदो दे इल्जाम होने सब वाले मुखालिफ जो हैं वो चबला था चोरी न करू तेरे बाल लाहौर पप्पू सड़ी दे चोरी твои होवे बाल मेरे पप्पू सड़ावे साडी तू दा हूं पियो दा पुत्र जे कुतरा खले मारे जे 6 महीना दीती गया मेरे को 6 महीना दी चोरी मैंने जो घंटा डेढ़ कुटी रखी बार तेरे खावन दी कैसे निकली ये खावन निशा निकलिया चोरी करवा तू साई जाऊ ना टबर बालो चोर बन गला कायनु करेंदे फदे ही जान करेंदे फदे जे सान निकले उदे कुत्ता दा बार में तू दा कढाई लाना ते ये जई थड़दारी ते इना दी जाते कुत्ते चोरी गोली है वो मां दी सान बदे दी एदा वड्डा हो गया कुत्ता दा हुन एदा वड्डा हो गया कुत्ता नहीं सडेंदे लोग मीरू मीरू सडेंदे स्वादे फल पाट के हूं कुत्ते नु लवी खतरा दफा तो रेड के मार साहब बंदे भाई लग दिए यार पहली मोठे दी चल फड़े फड़ाया छोड़ दी काल से चाहता मेरा प्यो को नहीं हो पिछो हवाला आते चाहे मैं वाली तो वाले पीऊ तो भी खाए तो वाले पीऊ नहीं कोई नहीं खाए दादा प्यो बैठा पीऊ तो वाले पीऊ तो वाले मां बोल भाई जाती चोरा साडा दाम में बाबा सजेंदे इंदा दा पियो अपने पोत्र दी डार दी वजह को ठीक जमीन घारी ना आया हम साया को फोन नंबर दे के आदे मेरे घर दे है ता तो वो ता आधा ही बड़ा चोर जेड़ा पिछू जमे ओदा नाम बहादुर ते रखया ये थानेदार नहीं लाना ते साथ फस तू जो फरे किते बड़े
अफसरां क्यों कि जिथे असीं सकून कर फुटे जो तू उत्ते जांदे तुम्हारा पीऊ एक दफा मैंने करें दी जाफा दे आई एसपी बन गया तो मैंने फाड़ के छोड़ दी ये सरदार की बात ही शफारत से बची तेरी दाद तेरी मां अगू फटी बेटी रह गई बस